सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे को नए वीडियो में। तो आज की वीडियो में जानेंगे कि आप अपने किसी भी सैमसंग वाले फ़ोन में फ्रेंड्स आपको ऊपर कैसे सैमसंग कीबोर्ड साउंड टर्न ऑन करना है अपने सैमसंग वाले फ़ोन में। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, आपको अपने सैमसंग वाले फ़ोन में सैमसंग कीबोर्ड सैमसंग कीबोर्ड साउंड को टर्न ऑन करने के लिए सेटिंग्स ओपन कर देना है। तो सेटिंग्स ओपन कर लिया आपने और यहाँ पे आपको सेटिंग के इंटरफेस में देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो गाइस आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, आपको देखने को मिलेगा सिस्टम साउंड वाइब्रेशन कंट्रोल। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो गाइस आपको देखने को मिल जाता है सैमसंग कीबोर्ड सबसे नीचे साउंड। तो गाइस आपको इसको टर्न ऑन करने के लिए इस आइकन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस आइकन पे क्लिक करेंगे अपना कीबोर्ड ओपन करते हैं सैमसंग का। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कीबोर्ड ओपन कर लिया। फिर यहाँ पे टाइप करेंगे कीबोर्ड पे तो गाइस आपको सैमसंग कीबोर्ड साउंड की आवाज़ आ जाएगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको सैमसंग वाले फ़ोन में सैमसंग कीबोर्ड साउंड को टर्न ऑन कर लेना है। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय गाइस।